Good morning, students. My name is Dr. Shefali Dahiya, and today we'll do class 12 chemistry D and F block elements part 2. Our subject mentor is Mrs. Anshul Singla from SCRT Gurgaon. The topic D and F block elements part 2 will include general trends in properties of transition metals. And these properties, what we are going to discuss further, are about charge by radius ratio, their densities, melting and boiling points, their magnetic nature, oxidation states, their color compounds, their catalytic activity, and the formation of stable complexes. Coming to the very first trend of atomic and ionic radii, right? It is basically based upon the size, and the size of D block elements, which are known as transition metals, is in between S and E block, right? इसके बाद हम ये कहना चाहते हैं कि कोई भी discussion है हमारा trends में, तो हम उसकी position देखते हैं, fine? S वाला है is on the left hand side and P block is on the right hand side. The D block comes in between the S and P. Now what happens with the increase in number of electrons? And obviously in the same shell, what happens? The size decreases. Why the size decreases? Because the electron, jo outermost electron hai, that is inverted, that is pulled inward, and the size becomes gradually small, right? Now, those place between 3 to 6 shows a simple decrease. As casually as with adding of the electron, जो हमने P block में किया था, addition of electron के साथ slowly slowly वो size छोटा होता जाता है. Similar is the condition here. Now what happens? It happens till the midway. Midway mean to say when the exactly half of the d orbital get fit, right? So from 7 to 10, जो हमारा change in radii है, वो almost similar रहता है. पहले तो ऑब्वियसली वो डिक्रीज हो रहा था, 7 to 10 तक वो क्या रहता है, ऑलमोस्ट सिमिलर. इट ग्रेजुअली इट इज आल्सो पुल्ड, बट इट इज नॉट सच पुल्ड कि वो उसका साइज बहुत छोटा हो जाए. फाइन बेटा जी, उसके बाद क्या है हमारा आता है 11th एंड 12th ग्रुप. 11th एंड 12th ग्रुप जो होता है, उसके अंदर उस एटम में जो हमारा d ऑर्बिटल है वो फुल्ली फिल्ड होगा. फाइन, आई थिंक होपफुली आपने कॉन्फ़िगरेशन पढ़ी है. जो हमारा d ऑर्बिटल है उसके अंदर 10 इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, 10 इलेक्ट्रॉन्स एक ही शेल में फुल हो गए हैं, तो क्या होगा? अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन रिपल्शन शुरू हो जाएगी, एंड ड्यू टू दिस रिपल्शन जो रेडियाई है 11th एंड 12th का, दे हैव स्मॉल बिट लार्जर रेडियाई एज कंपेयर विद द अदर द प्रीवियस वंस, राइट? सो द नेक्स्ट थिंग आई वांट टू शो हियर इज व्हाट, लुक एट द फिगर हियर. यू सी कि जब हम शुरू करते हैं डी ऑर्बिटल, बिल्कुल इनिशियली हम शो कर रहे हैं, जब हम डी ऑर्बिटल को शुरू कर रहे हैं तो स्लोली स्लोली विद ग्रेजुअल इंक्रीज, ये नीचे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये साइज है वाई में, जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होता है द साइज इज डिक्रीजिंग, राइट? इट इज शोइंग अ रिमार्केबल डिक्रीज, राइट? मिडवे जैसे ही आता है, वहां पर क्या होता है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर जो डिक्रीज है वो कम हो जाता है. दे ऑल हैव ऑलमोस्ट सेम स्ट्रक्चर. इट हैपेंस टिल 10. हियर इज द 10. आफ्टर 10 इन 11th एंड 12th, व्हेन द कॉन्फ़िगरेशन इज फुल्ली फिल्ड, डी ऑर्बिटल हैव 10 इलेक्ट्रॉन्स, इट इज शोइंग अ स्मॉल इंक्रीज इन द रेडियाई. सो दिस इज द ट्रेंड फॉर period of d block elements. Now coming to the group. Group ke andar kya hota hai? First group hai jo hamara 3d ki wajah se hai. Next ke andar 4d hai, and to the next it has 5d. 4d means there we have an additional orbital 4f also, and likewise 5f also is there. So
with the addition of a orbital, this means we have f block also in between the long form of periodic table. Fine. तो f block के जो 14 elements बीच में आए हैं from lanthanum to lutetium, जो वो बीच में elements आए हैं वहां पर due to the lanthanide contraction, contraction is small, due to the lanthanide contraction further हमारा जो size है that decreases, and similar is the case for 5d where due to the actinide contraction the size decreases. Hopefully समझ में आया. Fine, एक बार इसको फिर से revise कर लो. तो हम next पे चलते हैं. अब the next property we are going to take is metallic character. Obviously we are saying these are the metals, so they should शो द मेटेलिक करेक्टर. मेटेलिक करेक्टर कैसे होगा? मेटेलिक बॉन्डिंग होगी. अब हम मेटल जब पढ़ना स्टार्ट करते हैं, वी स्टार्टेड विद आयरन. आयरन इज अ मेटल. फाइन, कॉपर इज अ मेटल, गोल्ड इज अ मेटल. हम यही पढ़ते हैं. ऑल दीज कम इन द ट्रांजिशन मेटल. ऑल दीज आर ट्रांजिशन मेटल्स. फाइन, तो मेटेलिक बॉन्डिंग कैसे होती है? मेटेलिक बॉन्डिंग होती है जो ट्रांजिशन मेटल्स हैं उनके जो बाहर वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो बाहर वैलेंस शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन है, वो लूजली बाउंड होता है. राइट, और वो फ्रीली, उसकी आयनाइजेशन एनर्जी इतनी कम होती है कि वो फ्रीली लूज कर जाता है. लूज करने से व्हाट हैपेंस कि जो हमारा पॉजिटिव न्यूक्लियस एंड जो अंदर वाला पेनल्टीमेट शेल के बाद जो अंदर कर्नल होता है उसके अराउंड जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इजीली मूव करते हैं. सो इट इज लाइक एक सी है इलेक्ट्रॉन्स की एंड द पॉजिटिव कर्नल्स आर एम्बेडेड इन इट. फाइन, ये बात समझ में आ गई. दिस इज द मेटेलिक बॉन्ड दे फॉर्म. मेटेलिक कैरेक्टर के अंदर what I want to say is due to the low ionization energy metallic character काफी strong है. low ionization energy क्यों है? क्योंकि valence electron में electron कम है, s2 4 s2 3d. right, ये तो हमारा d वाले में है. फिर उसके बाद क्या है, हम करते हैं configuration n minus 1 d का and n s. right, तो जो outer most है that is s. Fine. The unpaired d orbital electron 2 in addition forms the metallic bond. वो एक metallic bond बनाते हैं. Why? Because जो unpaired electron है वो भी participate करते हैं in the formation of these ions which forms the metallic bond. Fine. Hence the transition elements are hard. Why? क्योंकि ये नहीं पता वो c के अंदर kernel embedded है. The bond is so strong. आपको ये नहीं है कि आयंस की तरह सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दिया, क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया एंड दे आर फॉर्मिंग एन आयनिक बॉन्ड. द मेटेलिक बॉन्ड इज मच स्ट्रॉन्गर देन दैट और ड्यू टू इट दे आर वेरी हार्ड एंड ऑल द ट्रांजिशन मेटल शो द सेम थिंग एक्सेप्ट एक्सेप्शन इज देयर. एक्सेप्शन इज मर्करी इज सॉफ्ट, इट इज अ लिक्विड इन फैक्ट. राइट, जिंक and cadmium they are not hard due to the absence of unpaired electrons. Fine, unpaired electrons kiske? D orbital ke. Fine, now inki configuration stable hai. Now moving to next, melting point and boiling point. मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है बेटा जी? मेल्टिंग पॉइंट जब सॉलिड से मेल्ट करके लिक्विड में आ जाए. बॉइलिंग पॉइंट जब लिक्विड से इवेपोरेट कर जाए, वेपर फॉर्म में चला जाए. राइट, वी नो दिस टू थिंग्स. सो दीज आर टेम्परेचर के ऊपर बेस्ड है. टेम्परेचर हम बताते हैं, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट. नाउ हियर व्हाट हैपेंस ड्यू टू द स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग, ड्यू टू द स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग विद द विच वी कॉल इट एज मेटेलिक मेटेलिक बॉन्डिंग. जो हमारा डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स हम कह रहे थे सी में है, तो बॉन्ड बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है. टू ब्रेक दैट बॉन्ड वी नीड हायर एनर्जी एंड हेंस वी कैन से दैट द मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट बोथ आर हाई हियर. राइट, इन दिस फिगर आई वांट टू शो दिस रेड लाइन इज बेसिकली डिपिक्टिंग द बॉइलिंग पॉइंट एंड ब्लू लाइन इज फॉर द मेल्टिंग पॉइंट. अब आप यहाँ देखें, ग्रेजुअली हमारा मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज हो रहा है, बट एग्जैक्टली ऑन द सेवेंथ, मीन टू से द हाफ फिल
जो हमारा मिडवे आता है, मिडवे के अंदर हम क्या करते हैं, मिडवे में वो डिप दिखाता है, दैट इज MNNTC, दैट शोज एबनॉर्मल डिप इन द मेल्टिंग पॉइंट. व्हाई? बिकॉज इट हैज हाफ filled d orbital, then it do the same similar decrease, it shows the same dip, similar decrease at the end of the period. Fine. The next is density. Density kya hota hai? Mass by volume. Now we know mass by volume का मतलब क्या है कि mass of the transition metal जो है वो ज्यादा हो जाता है. क्यों? क्योंकि smaller is the size, irregular decrease है, smaller is the size, the atomic mass है वो increase कर जाता है, and hence comes the density increases in a period, and we can say the zinc is showing the lowest density क्योंकि इसका साइज बड़ा होता है. रिमेम्बर हमने एटॉमिक रेडियाई वाले में किया था, तो डेंसिटी सिंपल m by v, मास जो हमारा है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसके साइज पे. छोटा साइज है, इलेक्ट्रॉन्स का ही वेरिएशन है हमारे पास, तो हमारा साइज जो है दैट विल टेल अस that the density is increases along a period. Fine. This is showing the graph. The density is increasing regularly, but at the end it is decreasing. Why? Because of the size. That is, it is showing the large volume. Fine. Now here we are doing ionization enthalpy. आयनाइजेशन एंथैल्पी, द मूवमेंट हम लोग पीरियोडिसिटी स्टडी करते हैं, हमें इंट्रोड्यूस कराई जाती है. इट इज एक्चुअली क्या है, न्यूट्रल एटम से इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है और जो एटम है दैट बिकम्स एन आयन, दैट इज कैटायन बन जाता है. फाइन. तो जो आयनाइजेशन एंथैल्पी है दैट इज एक्चुअली द रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन. वन थिंग, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन कब होगा एक न्यूट्रल एटम से? जब होगा जब वो लूजली बाउंड होगा, या फिर कोई फोर्स ऐसी नहीं होगी दैट इज स्ट्रॉन्गली मेकिंग इट इन द विसिनिटी ऑफ द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस उसको इतना होल्ड नहीं कर पाएगा. फाइन. ये हमारा रीजन होगा कि इलेक्ट्रॉन चला जाएगा. फाइन. तो जब हमारा इलेक्ट्रॉन जो है दो कंडीशंस में ये शो करता है. द वेरी फर्स्ट कंडीशन इज, एक तो उसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है, जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो, और दूसरा उसका स्क्रीनिंग इफेक्ट. इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के अंदर हम क्या स्टडी कर रहे हैं कि अगर मेरा छोटा रेडियाई है तो जो न्यूक्लियस की जो मैग्नेटिक जो पावर है, जो इलेक्ट्रॉन को वो होल्ड करता है, व्हाट हैपेंस कि वो रिलेटिवली लार्ज हो जाएगी. जो न्यूक्लियस है वो उस इलेक्ट्रॉन को स्ट्रॉन्गली बाउंड करेगा टुवर्ड्स इटसेल्फ. फाइन. दिस इज द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो इलेक्ट्रॉन फेस करेगा बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियस, द पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस. द सेकेंड थिंग इज द स्क्रीनिंग इफेक्ट. Now, here in the transition elements, हमारा जो इलेक्ट्रॉन है that is in d, right? And 4s, fine. तो हमारी जो आयनाइजेशन एंथैल्पी है, जिसको हम कहते हैं जो वन बाई वन निकलेगी, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, जो हमारी आयनाइजेशन एंथैल्पी है बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द टू फैक्टर्स, दैट इज द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एंड द स्क्रीनिंग इफेक्ट. फाइन. तो हम क्या करते हैं बेटा, जो हमारा इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है सबसे पहले वैलेंस शेल से रिमूव होता है. इस चीज को नोट कर लो कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं वहां पर जो इलेक्ट्रॉन ऐड होता है विद द एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, हम कह रहे हैं अलोंग अ पीरियड, वो डी में ऐड होता है, बट जब रिमूव होता है तो वैलेंस शेल से होता है, दैट इज 4s. राइट. तो 4s से इलेक्ट्रॉन रिमूव होना शुरू होता है. तो जो फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी हम इस ग्राफ से शो करना चाह रहे हैं, व्हाट इज इट, कि जो हमारी फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी है वो हमारी लो होती है एंड स्लोली स्लोली इट इंक्रीजेस. दिस आयनाइजेशन एनर्जी इज इन बिटवीन s एंड p बिकॉज इट इज द सेम फीचर दे आर ऑब्जर्विंग.
बट यहाँ पर एक कंडीशन ये आ जाती है कि जो हमारा 12th ग्रुप है एंड जो 11th ग्रुप है उनके डी में फुली फिल्ड इलेक्ट्रॉन करने के लिए फुल हमारे डी ऑर्बिटल करने के लिए जो कॉन्फ़िगरेशन होती है वो 12th वाले में तो s2 हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बट जो हमारा 11th ग्रुप है उसके अंदर कितने होते हैं s1। तो जो 11th ग्रुप जो है उसका जो हम यहाँ शो करना चाहते हैं वो कहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है, फर्स्ट के अंदर s से, और जो हमारा 12th का है दैट इज द मोस्ट स्टेबल कंप्लीटली फिल्ड वो हमारा 3d10 4s2 वहां से निकलता है। जो हमारा जिंक है हम फर्स्ट ग्रुप का बता रहे, फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी बता रहे हैं, तो वो हमारा मैक्सिमम होता है, राइट। तो नोट इट, हमारी जो एनर्जी है, जो हमारी आयनाइजेशन की एनर्जी है वो हमारी रीऑर्गेनाइजिंग एनर्जी पे भी डिपेंड करती है। जो हमारे इलेक्ट्रॉन स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के लिए कभी डी को फिल करते हैं, कभी डी को हाफ फिल्ड करते हैं, एज वी हैव डन विद कॉपर एंड क्रोमियम कॉन्फ़िगरेशन। शायद आपको याद हो कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट करते हैं क्वांटम नंबर से, तो यहीं से स्टार्ट करते हैं एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पर भी हमने की कॉपर एंड क्रोमियम की, जिसकी वजह से दैट इज द रीजन कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो डी एंड एस के अंदर जंप करता है एंड दैट इज शोइंग द रीऑर्गेनाइजिंग एनर्जी एंड ड्यू टू दैट इट इज somewhat irregularity here where the ionization enthalpy, the second ionization enthalpy of manganese is less than chromium. Why? क्योंकि chromium यहाँ 3d5 होता है, ठीक है, and zinc is less than copper. Why? Because copper यहाँ 3d10 होता है और वो 4s1 होता है। फाइन, तो हम क्या कह रहे हैं, तो जो हमारी फर्स्ट वाला जो है आयनाइजेशन एंथैल्पी वो एंथैल्पी हमारी इंक्रीज करती है, बिल्कुल एब्रप्ट एक एबनॉर्मल इंक्रीज करती है जब हमारा फुली फिल्ड होता है। जो सेकेंड वाली होती है इट इज शोइंग समवॉट रीअरेंजमेंट ऑफ एनर्जीज एंड ड्यू टू दैट इट इज शोइंग द इररेगुलरिटीज। फाइन, दिस इज द केस, दिस इज द जर्नल ट्रेंड ओवर हेयर जो हमने नोट डाउन करना है। फाइन, मूविंग टू द नेक्स्ट, दिस इज ऑक्सीडेशन स्टेट। अब भाई ऑक्सीडेशन स्टेट जो है सेम वही चीज है, हमारा जो कॉन्फिगरेशन है वो हमारा n-1d0 to 10 एंड ns1 2 होता है। फाइन, तो हमारी जो वाइड रेंज ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट है, ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी, ट्रांजिशन एलिमेंट्स की, दैट इज ड्यू टू द 5 ऑर्बिटल्स ऑफ डी, 5 सब ऑर्बिटल्स, सब शेल्स ऑफ डी। फाइन, तो उसके अंदर हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 10, और जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स एड ऑन होते हैं उनकी ऑक्सीडेशन नंबर वेरी करती है। फाइन, तो जो वेरी फर्स्ट थिंग इज द इंक्रीज जो है वो मिडिल तक होता है विद एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्यों होता है ये मिडिल तक, क्यों, क्योंकि जितना लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन एस एंड डी ऑर्बिटल शेल्स में से है वो हम ऑक्सीडेशन स्टेट मान लेते हैं, वो उस पावर से रिएक्ट करती है, उससे बॉन्डिंग करती है। फाइन, फॉर एग्जाम्पल जो स्कैंडियम है उसका +3 होता है, वाई 3d1 एंड 4s2, वो इजिली रिमूव करता है, स्कैंडियम इज +3 ऑक्सीडेशन स्टेट। उसके बाद हमारा sk2 इजिली रिमूव होते हैं, और लाइक वाइज जब हम Mn पे पहुंचते हैं इट इज शोइंग अ वाइड रेंज ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट टू द मैक्सिमम ऑफ +7। आपको याद होगा वी डू ऑक्सीडेशन नंबर इन रिडॉक्स रिएक्शन चैप्टर्स वेयर वी आर डूइंग द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मैंगनीज। मैंगनीज की बहुत सारी हमने ऑक्सीडेशन स्टेट्स निकाली थी जिसके अंदर बेसिकली हमारी 2, 4, +7 आती है, जैसे KMnO4, राइट, उसके अंदर कितनी है हम निकाल देते। दिस इज द सेम ऑक्सीडेशन स्टेट जो हमारी Mn है, दैट इज शोइंग +7 इज द मैक्सिमम, +4, +2 क्रोमियम की होती है, +3, +6 दे आर वेरिड, राइट। नाउ टाइटेनियम जो है दैट इज शोइंग 4 ऑक्सीडेशन स्टेट when it loses 2d electrons and 2s electrons,
राइट, तो वो 4 भी शो करता है. अदरवाइज द मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट हियर इज व्हाट, +2. फाइन, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो आयनिक बॉन्ड बनाएंगी, बेसिकली ऑब्वियसली आयनिक बॉन्ड बनाएंगी बाय टेकिंग इन सिंपल 2 or 3 इलेक्ट्रॉन्स. व्हाई, जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है दे विल नॉट गो फॉर आयनिक बॉन्डिंग एंड दे विल फॉर्म कोवलेंट बॉन्ड बाय शेयरिंग ऑफ द डी ऑर्बिटल्स. This is basically the nature of these oxidation state, right? The elements of second and third transition series जो हैं, जो हमारी lactinide और actinides वाली जो contraction वाले phase के अंदर हमारी 4D and 5D वाली states आती हैं, उनकी जो oxidation states होती हैं, they are more stable than that of the first, right? क्यों? क्योंकि उनके बीच में f orbital बीच में आ जाता है, fine? Now the atomic radii increases down the group. जैसे जैसे हम down the group आते हैं, atomic radii increase होती जाती है first के accordingly. तो जो removal of electron है, जो removal of electron है वो कैसा हो जाएगा? Easy हो जाएगा. Why? क्योंकि ये nucleus से दूर होगा और इस वजह से जो हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट है वो भी वेरी करेगी. फॉर एग्जांपल मॉलिब्डेनम एंड टंगस्टन जो हैं वो 6 ग्रुप के मेंबर हैं, तो उनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है दैट इज +6. फाइन, मूविंग टू नेक्स्ट, कलर्ड कंपाउंड्स, कलर्ड आयंस, ट्रांजिशन मेटल फॉर्म कलर्ड आयंस. फाइन, दिस इज द क्वेश्चन. Now most of the D block metals, they form what? Colored compounds in their solid or liquid state. Fine, what happens when we have D orbital, all the orbitals, all the 5 orbitals are degenerate orbitals, mean to say all of them show same energy. Degenerate ka yahi matlab hai, right? Now when ligands come closer to d orbital, d orbital kiska? Metal ka. To jab hamare empty d orbital ke andar ya hamare jo d orbital hamare unpaired electron wala hai uske sath bonding karne ke liye koi bhi ligand, koi ion, koi neutral, koi charged ion jo bhi hai, wo jab पास आता है हमारे मेटल के, तो क्या होता है, जो हमारा डी ऑर्बिटल है दैट एक्चुअली स्प्लिट्स. इसको हम बोलते हैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग. वो टू टाइप्स, टू पार्ट्स में स्प्लिट हो जाता है. द वन पार्ट इज ई जी एंड द सेकंड इज टी2 जी. जो हमारे EG ऑर्बिटल्स हैं, आप यहाँ देखें EG एंड दिस इज T2G. T2G के अंदर हमारे DXY, DAYZ एंड DXZ ये आते हैं और यहाँ हमारे ऊपर क्या आएंगे, DX²-Y²-DZ². राइट, अब क्या है बेटा, यहाँ पर जो हमारी व्हाइट लाइट है दैट इज द विजिबल लाइट, ठीक है, जब वो ट्रांजिशन मेटल के ऊपर आती है तो व्हाट हैपेंस, जो डी ऑर्बिटल है, जो हमारे T2G के इलेक्ट्रॉन है, वो क्या करता है, वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, उस रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है एंड गेट प्रमोटेड, और एनर्जी मिलने के बाद एक्साइटेड स्टेट में आ जाता है एंड जंप टू EG. कहां जंप कर गया, EG के ऊपर. Fine, this is the case. ये हमें सबको दिख रहा है यहाँ पे. अब क्या है, जब वो जंप कर गया तो जो एक्साइटेड एनर्जी है, जो हमारी इसने एब्जॉर्ब की है, उसके अलावा जो हमारी है कॉरेस्पॉन्डिंग टू द फ्रीक्वेंसी ऑफ द लाइट एब्जॉर्ब, वो हमें क्या कहती है, वो हमारे को वो कलर देती है. मतलब जो एनर्जी ट्रांसमिट होती है, जिसके अंदर एब्जॉर्ब रेडिएशन के अलावा जो भी कलर है, दैट गिव्स द कॉम्प्लीमेंट्री कलर टू द कंपाउंड एंड दिस इज व्हाट, दिस इज नोन एज डी ट्रांजिशन. अब आप लिख लें डी ट्रांजिशन को, इन द ट्रांजिशन मेटल पार्टिकल्स व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स jump from one energy level to another,
in the same d subshell, in the same orbital of the d orbital, it is known as d transition. कलर समझ में आया? दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है. प्लीज अगेन नोट इट डाउन बेटा जी, जो जंप किया है इलेक्ट्रॉन, वो जो कलर, जो एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है, अपार्ट फ्रॉम दैट विच इज ट्रांसमिटेड रेडिएशन, दैट शोज द कलर ऑफ द कंपाउंड. नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, this is magnetic properties. Now metal showing the magnetic properties, most magnetic property hum kiski mante hain, they are what, they are iron. Hum kya karte hain, kabhi bhi magnet late hain, sabse pehle iron se ek baar check karke dekhte hain. Iron se agar wo chipak jata hai, it is iron, it is magnet. Fine, yahi karte hain hum, compass banate hain, magnetic property ko hum use karte hain. नाउ बेटा, हमने पढ़ा था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. नाउ फ्रॉम स्कैंडियम टाइटेनियम, हमने स्कैंडियम यहाँ पे लिया है, बट स्कैंडियम आयन देखो 3+ आयन है, जो हमारा 3+ आयन है, मीन टू से 3d0 4s0 कॉन्फ़िगरेशन है, इट हैज नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल ये एम्प्टी है बेटा, दो इलेक्ट्रॉन. Cu2+ के अंदर भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, डी इज फिल्ड. Noted down, D is filled. It is also not have, it don't have any unpaired electron. In V3+, it has 3d2. That is 2 unpaired electron. And likewise, you can check the complete table. Fine. सबको दिख रही है table. Now, the magnetic property of D block element क्या है वो? किस पे based है? The paired and unpaired electrons के ऊपर. तो हमने 2 पार्ट्स में मैग्नेटिक सब्सटेंसेस को डिवाइड किया है, द वन विद अनपेयर्ड एंड द वन विद पेयर्ड. अनपेयर्ड वाले को हम कहते हैं पैरामैग्नेटिक, पेयर्ड वाले को हम कहते हैं डायमैग्नेटिक. जो अनपेयर्ड वाला है, दैट इज पुल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड. उस इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, दैट इज एक्चुअली पुल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड. व्हाइल इन द केस ऑफ डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस, देयर इज रिपल्शन बाय द मैग्नेटिक फील्ड. फाइन, यहां पर हम क्या करते हैं, हमारे बहुत सारे कंपाउंड्स ऐसे हैं जो पैरामैग्नेटिक इन नेचर हैं, कुछ कंपाउंड्स हमारे ऐसे हैं, कुछ आयन्स हमारे ऐसे हैं जो हमारे डायमैग्नेटिक हैं, बट द मोर सिग्निफिकेंट इज द पैरामैग्नेटिक करेक्टर, द मैग्नेटिक करेक्टर ऑफ अ सब्सटेंस जो है, इसको हम अब किससे डिनोट करते हैं, मैग्नेटिक मूवमेंट से. क्या कहते हैं उसको हम, मैग्नेटिक मूवमेंट. मैग्नेटिक मूवमेंट जिसको हम बोर मैग्नेटोन के अंदर शो करते हैं, इसका फॉर्मूला हमारा है दिस. राइट, यहाँ पर इस फॉर्मूले के अंदर हम क्या करते हैं, n इज इक्वल टू द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. फॉर एग्जाम्पल, इन द केस ऑफ टाइटेनियम वी हैव 1 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. 1 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को हमने पुट किया, द वैल्यू कम्स आउट टू बी 1.73 bm. राइट, जो हमारी वैल्यू है मैग्नेटिक मूवमेंट की, वो जितनी ज्यादा होती है, हमारा सब्सटेंस उतना ही पैरामैग्नेटिक होता है. बट यहाँ मैंने आपको आयरन की बात नहीं बताई. आयरन इज नोन एज फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस. फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस इज व्हाट, इट इज एक्सीडिंगली मैग्नेटिक इन कॉन्ट्रास्ट विद ऑल द अदर substances, so it is known as ferromagnetic. तो आज हमने क्या पढ़े, हमने पढ़े 3 टाइप, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक एंड फेरोमैग्नेटिक. पैरामैग्नेटिक जहां पर अनपेयर्ड है, डायमैग्नेटिक जहां पर पेयर्ड है इलेक्ट्रॉन्स, फेरोमैग्नेटिक जो स्ट्रॉन्गली मैग्नेटिक है. जो फर्स्ट 2 है उनमें से पैरामैग्नेटिक जो कंपाउंड्स हैं ट्रांजिशन के, वो हमारे ज्यादा इम्पॉर्टेंट, सिग्निफिकेंट, जिसको हम कहते हैं हमें ज्यादा मिलते हैं, दे आर एक्चुअली पुल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड्स. राइट, जिसको हम किससे कैलकुलेट करते हैं, मैग्नेटिक मूवमेंट से, जिसका हमने फॉर्मूला दिया है, मोर इज द वैल्यू ऑफ द मैग्नेटिक मूवमेंट, मोर इज द पैरामैग्नेटिक करेक्टर.
कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन। ट्रांजिशन मेटल के अंदर डी ऑर्बिटल हमारा या तो फिल हो रहा है या एम्प्टी है, कंप्लीटली फिल्ड है वहां पर जो है हमारी एज सच कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन नहीं हो सकती, राइट? क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन के लिए हमारे को कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने हैं, एंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड कैन बी फॉर्म्ड बाय डोनेटिंग टू इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द लिगेंड्स। दैट कुड बी एनी काइंड ऑफ लिगेंड, न्यूट्रल एंड पॉजिटिव और नेगेटिव, फाइन। तो ड्यू टू द स्मॉल साइज ऑफ द मेटल इन द प्रेजेंस ऑफ द एम्प्टी डी ऑर्बिटल, द ट्रांजिशन मेटल्स कैन ईजिली फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस, राइट? फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर हेक्सा एक्वा कॉपर लिया है, जहां पर हमारे पास क्या है, वॉटर के 6 लिगेंड्स सेंटर मेटल कॉपर से थ्रू कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बॉन्डिंग कर रहे हैं। हमारी स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स जो है दैट इंक्रीजेस विद द राइज इन एटॉमिक नंबर, जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा उसको एकोमोडेट कर सकता है वो लिगेंड्स को, फाइन। कमिंग टू नेक्स्ट इज हमारा क्या आ गया, कैटालिटिक प्रॉपर्टी। दीज टू प्रॉपर्टीज आर गुड फॉर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। इनको हम डिटेल में नेक्स्ट चैप्टर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में करते हैं, कॉम्प्लेक्सेस फॉर्मेशन का पूरा लेसन है, राइट? कैटालिटिक प्रॉपर्टी के अंदर हमारे पास क्या है कि जो हमारा ट्रांजिशन मेटल है उसका जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं डी ऑर्बिटल्स के, दे हेल्प इन the formation of products from the reactants without getting involved in the reaction, right? This is what catalysis. ये क्या करता है? It actually forms the intermediate, and the intermediate compounds जो हैं वो क्या है? They actually bring products and reactant closer. Fine. ये क्यों कर पाता है? Why? Because it has unpaired of the orbital. Mean to say, it provides the surface to for both products as well as the reactants, and with the free valencies जिसके अंदर reactant absorb होते हैं and the products can easily form and speed up the reaction. Then next are the interstitial compounds. Interstitial क्या क्या मतलब होता है? जो main atoms हैं उनके बीच में कुछ छोटे छोटे particles हों, मतलब जो atoms हैं हमारे बेसिक क्रिस्टल स्ट्रक्चर है उसके इन बिटवीन स्पेसेस के अंदर हमारे ट्रैप्ड एटम्स हो, जो स्मॉलर इन साइज है एज कंपेयर टू दैट, जिनका जो साइज है दैट इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू द इंटरस्टीशियल वॉइड्स बिटवीन द होल लैटिस, फाइन। तो जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स है उनका साइज इतना बड़ा है, उनकी जो स्टोकियोमेट्रिक कंपोजिशन है वो वेरी कर जाएगी विद द इंटरस्टीशियल एटम्स, फाइन। तो हम ये देखते हैं कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जहां पर इंटरस्टीशियल साइट्स के अंदर जो स्मॉलर एटम है वो आ जाता है, एंड जो हमारा फ्रैक्शन के अंदर हमारे उसका मॉलिक्यूल के अंदर हम उसको एटम को डिपिक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल द वेरी फर्स्ट इज टाइटेनियम हाइड्राइड, जहां हाइड्रोजन हमारा 1.3 है, दैट इज व्हाई, बिकॉज हाइड्रोजन इज स्मॉलर इन साइज, टाइटेनियम के बीच के अंदर मतलब इंटरस्टीशियल वॉइड्स में हाइड्रोजन आ गया है, एंड इट इज नॉट द कंप्लीट, इट इज एक्चुअली व्हाट, इट इज इंटरस्टीशियली विद इन इट, इनकी करैक्टरिस्टिक है दे आर इनर्ट, दे हैव हायर मेल्टिंग पॉइंट as compared to the pure metal, pure metal के addition के अंदर होते हैं ये, they are hard, they are tough, and obviously they show same metallic character, they are hard, tough, metallic bonding is present, so interstitial compounds are these only, fine. नेक्स्ट इज एलॉय फॉर्मेशन। एलॉय कब बनेगा? एलॉय के अंदर हम क्या करते हैं, इट इज होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ टू मेटल्स, टू थ्री, राइट? कब? जब उनका कंपेरेबल साइज हो, नॉट मोर देन 15%। तो हमने बहुत सारे एलॉयज देखे हैं, राइट? सबसे पहला एलॉय जो हमारे पास है, जो हम प्रेशियस बहुत मेटल मानते हैं, गोल्ड। गोल्ड इज 22 कैरेट, मीन टू से 22 इज द गोल्ड एंड द अदर 2% इज व्हाट, दैट अदर 2 इज सम अदर मेटल, फाइन।
Next is alloys hard and they have high melting point. इनके examples क्या हैं? जैसे कि हम ना alloy मानते हैं एक ferrous alloy, जो हम iron के बहुत सारे alloys पढ़ते हैं. जैसे हम iron के बहुत सारे uses करते हैं, grills बनाते हैं, sheets बनाते हैं. There are many applications of iron. तो वहाँ पर हम उनको ferrous alloys के form में check करेंगे. आप देखिएगा hardware store पे आप जाएंगे, आपको बहुत सारा material मिलेगा जो iron का बना हुआ है. एक रिफाइंड है, एक थोड़ा सा रफ मिलेगा. वहां क्या होता है, वहां एलॉय की कंसेंट्रेशन चेंज होती है. एंड द फेरस एलॉयज आर क्रोमियम, वेनेडियम, टंगस्टन, मैंगनीज, मोलिब्डेनम एंड दीज, राइट. द नेक्स्ट सम एग्जांपल्स आर ब्रास, स्टेनलेस स्टील एंड ब्रोंज. मैं आपको पिक्टोरियली शो करती हूँ. यहाँ पर जैसे ब्लू कलर है हमारा मेन, हमारे कोई भी हमारा मेन मेटल है, और जो ग्रीन हमारे है वो शो करता है हमारा जो उसके साथ क्लब किया हुआ है फॉर द एलॉय फॉर्मेशन, राइट. दिस इज द रिकैप्चुलेशन, द प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन मेटल, व्हाट वी हैव डन. दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. आई होप आप सब लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़े. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज जस्ट अ रिकैप्चुलेशन. क्वेश्चंस जो असाइनमेंट के लिए है वो मैं आपको साइड बाय साइड इन बिटवीन बता चुकी हूँ. एवरी टॉपिक जो है उसकी एक्सप्लेनेशन हो सकती है विद व्हाई. एक्सप्लेन कलर फॉर्मेशन, एक्सप्लेन कॉम्प्लेक्सेस, एक्सप्लेन व्हाई कैटालिटिक प्रॉपर्टी, एक्सप्लेन द चेंज इन मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट, राइट. दीज ऑल आर द क्वेश्चंस. सो दिस इज द रिकैप्चुलेशन. होपफुली यू गॉट ऑल वेल. थैंक यू.